अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं जन्नत के किचन में आपको बनाना सिखाऊंगी चिकन कोफ्ते, जो कि बहुत आसानी से बन जाते हैं और कम मसालों में। तो आप इसकी फ़ाइनल लुक देख सकते हैं कितने लजीज तैयार हुए हैं ये। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। 1 इंच का अदरक का टुकड़ा, हाफ गड्डी हरा धनिया, 7 से 8 हरी मिर्चें और 7-8 लहसुन लिया है। टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी, 1 टीस्पून पिसी मिर्चें और हाफ टीस्पून गरम मसाला लिया है। और यहाँ पे मैंने 2 अदद प्याज ले ली हैं और उसको रफली काट लिया है, यानी कि चॉप कर लिया है। इसके बाद मैंने 7-8 काली मिर्चें, 2-4 मैंने लिए हैं यहाँ पे दालचीनी के स्टिक, 1 बड़ी इलायची। इसके बाद मैंने 3 से 4 प्याज ले ली हैं, उसको मैंने ग्राइंडर में चॉप करेंगे। तो यहाँ मैंने बारीक बारीक काट के इसको चॉप कर लिया है। इसी में मैं अब मसाले ऐड कर दूँगी, हरी मिर्चें और अदरक लहसुन और जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स थे वो ऐड कर दिए हैं। इसी के साथ में इसमें 1 चम्मच घी ऐड कर दूँगी और यहाँ पे मैंने कीमा ऐड कर और इसको ग्राइंडर कर लिया था। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ मैंने इसमें 2 चम्मच बेसन डाला है ताकि ये अच्छी तरह से कंबाइंड हो जाए और हमारे कोफ्ते बिखरे नहीं। तो यहाँ मैंने कोफ्तों की बॉलें बना ली हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। हाथों की मदद से मैंने इसको गोल गोल करके बोले बना ली हैं। तो कोफ्ते यहाँ पर बैटर रेडी है कोफ्तों का। और यहाँ पे मैंने प्याज को चॉप कर लिया था। तेल मैंने 2 चम्मच लिए हैं खाने के। इसमें मैंने खड़े मसाले, गरम मसाला लिया है खड़ा, और यहाँ पे मैंने चॉप की हुई प्याज ऐड कर दी है और इसको हल्का सा भूनेंगे। प्याज भूनने के बाद हल्की सी प्याज भुनी है तो इसमें मैं ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं ये ऐड करूँगी, लहसुन अदरक ऐड करूँगी। तो यहाँ सबसे पहले मैंने लहसुन अदरक ऐड कर दिया है और इसको मैं अच्छी तरह से भून लूँगी। ये कैमरा ज़रा आगे हो गया था, ये देखिए मैं अच्छी तरह से इसको भून रही हूँ। इसके बाद मैंने ड्राई इंग्रेडिएंट्स शामिल कर दिए हैं, इसमें भी मसालों में भी जाएंगे। और वो जो पहले डाले थे वो मैंने कोफ्ते में ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाले थे। तो इसमें मैंने हल्दी, मिर्च, नमक और पिसा हुआ धनिया ऐड किया है और गरम मसाला। इसके बाद मैंने आधी कप दही ली है। मसाला अच्छी तरह जब भून जाएगा तो मैं इसमें दही ऐड कर दूँगी। तो यहाँ दही को अच्छी तरह से मसाले में ऐड कर दूँगी। जब मसाला अच्छी तरह से भुन गया है तो यहाँ मैंने 1 बाय 1 करके कोफ्ते ऐड कर दिए हैं। और ये देखिए मैं इसको हिला रही हूँ, चम्मच से नहीं हिलाना, बस पतीली को ही थोड़ा थोड़ा सा हिलाना है। और उसमें मैंने आधा गिलास के करीब पानी ऐड किया है, उसको दम पे 10-15 मिनट के लिए रख दिया था। इसके ऊपर मैंने हरा धनिया ऐड किया है। ये देखें इसका फ़ाइनल लुक, कितना ज़बरदस्त ग्रेवी के साथ चिकन कोफ्ते रेडी हुए हैं। तो ये देखिए फ़ाइनल लुक। तो आप भी ट्राई कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू।